हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का बायो रूट्स में। आज हम डिस्कस करने वाले हैं वॉल्व्स एंड साउंड ऑफ हार्ट के टॉपिक को। तो विद दिस होप दैट यू ऑल आर डूइंग वेल इन योर स्टडी, आओ शुरू करते हैं अपना आज का वीडियो लेक्चर। सबसे पहले वॉल्व क्या होती हैं ये समझते हैं। देखो, किसी भी सर्कुलेटरी पैसेज के ओपनिंग पे, कोई भी जैसे पाइप है उसकी जहां ओपनिंग है, उसके क्लोजिंग और ओपनिंग के लिए हमारे पास वहां पे एक स्ट्रक्चर मौजूद होता है। ठीक है, स्पेशल स्ट्रक्चर है, स्पेशल स्ट्रक्चर जिसे हम क्या कहेंगे, वॉल्व। और ये होता कहां है, आमतौर पे किसी भी पाइप के क्रॉस सेक्शन के ओपनिंग पे। अब ये डोर है हमारी, ये पाइप है, जैसे कि अगर ये ब्लड वेसल है तो इस ब्लड वेसल को कट किया और यहां देख रहे हैं तो ये ओपनिंग इस तरीके से दिखाई गई है। यहां पे क्या पाए जा सकते हैं, वॉल्व पाए जा सकते हैं। इनका काम क्या होता है, इनका काम होता है प्रिवेंटिंग बैकफ्लो। क्या करते हैं ये, प्रिवेंट बैकफ्लो ऑफ ब्लड। हमारे सर्कुलेशन में एक बार जो ब्लड आगे निकल गया वो किसी भी कारण से पीछे ना आए, इवन जब ब्लड पे प्रेशर भी क्यों ना लग रहा हो। एक बार जो ब्लड आगे निकल गया, भले उसे आगे से पीछे की तरफ प्रेशर लगा दिया जाए, वो पीछे ना जाए, क्योंकि यहाँ पे गेट क्या कर दिया जाएगा, क्लोज कर दिया जाएगा। तो यही काम करते हैं प्रिवेंशन ऑफ बैकफ्लो ऑफ द ब्लड। अब ये जो वॉल्व्स होती हैं हमारे पास, ये कितने तरह की हैं हमारे ह्यूमन बॉडी में। ह्यूमन बॉडी में वॉल्व्स है बेटा दो तरह की, यहाँ पर आपके पास में एक है ट्राइकस्पिड और दूसरी है बाइकस्पिड। पहली है ट्राइकस्पिड और दूसरी है बाइकस्पिड। अब देखो क्या क्या होता है ये। तो मान लेते हैं कि ये दो ओपनिंग है हमारे पास। जब किसी ओपनिंग पर गेट को 3 लीफलेट के द्वारा कंट्रोल किया जाए, कितनी लीफलेट होंगी, 3। कुछ इस तरह से बना देते हैं, जैसे मान लो एक ये बनाई, दूसरी ये रही और तीसरी ये रही, 3 लीफलेट बनी। तो ऐसी वॉल्व होती है ट्राइकस्पिड वॉल्व। और जब हमारे पास केवल 2 लीफलेट हो, ये एक लीफलेट है और ये दूसरी लीफलेट है। यहां पे कितनी है, यहां पे 3 है, तो 1 2 एंड 3। तो इसमें कितनी लीफलेट होती है हमारे पास, 3 लीफलेट होती हैं। और इसमें कितनी होती हैं, तो हम ये लिख भी लेते हैं, 3 लीफलेट्स आर प्रेजेंट। और इसमें कैसी होती हैं, 2 लीफलेट्स आर प्रेजेंट। होप ये आपको समझ आ गया होगा लीफलेट क्या होती है। अब ये 2 ही तरह की हमारे पास जो है वॉल्व्स मौजूद हैं। इन दोनों वॉल्व को हम देखेंगे कि ये कहां कहां पर मौजूद होती हैं। सबसे पहला, अगर आप एक ह्यूमन हार्ट में एट्रियम बनाओ और उसके साथ में ज्वाइंट करो वेंट्रिकल को, और फिर एक और वेंट्रिकल और एक और एट्रियम इस तरह से बना दिए जाएं, तो आप देखोगे यहाँ पे हमारे पास ह्यूमन हार्ट में टोटल 4 वॉल्व होती हैं। तो पहला पॉइंट लिखते हैं कि ह्यूमन हार्ट में कितने वॉल्व मौजूद हैं, तो हम लिखते हैं ह्यूमन हार्ट हैव 4 वॉल्व्स। 4 वॉल्व हैं, उनमें से जो 3 वॉल्व हैं वो कैसी हैं, ट्राइकस्पिड। तो 4 वॉल्व में से 3 कौन सी हैं, ट्राइकस्पिड, और इनमें से 2 कौन सी हैं, ये है बाइकस्पिड। 2 नहीं, सॉरी, एक कौन सी है हमारे पास, बाइकस्पिड वॉल्व। कहां कहां पे कौन कौन सी वॉल्व मौजूद है ये समझ लेते हैं। अब हार्ट के अंदर आप देखोगे तो यहां से ये हमारे पास हो गया राइट एट्रियम, ये हो गया लेफ्ट एट्रियम, ये हो गया राइट वेंट्रिकल, और ये हो गया हमारे पास लेफ्ट वेंट्रिकल। राइट वेंट्रिकल से यहां से एक पाइप निकलता है जिसे हम ट्यूब कहते हैं, पल्मोनरी ट्यूब, है ना, जो लंग्स के पास में डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को लेके जाता है।
इस तरह से। तो एक ओपनिंग ये रही, और हमारे लेफ्ट वेंट्रिकल से भी एक इधर पाइप निकलता है, मैं उसको इधर बना के दिखा देता हूं, ऐसे वो निकलता है यहां से। तो यहां से हमने एक और पाइप बना के दिखा दिया इस तरह से, एओर्टा। ये क्या बनाया हमने, एओर्टा। वैसे इधर नहीं होता है, इधर से होता है, तो आप उसको देख लेना। और ये बनाया हमने पल्मोनरी आर्टरी। अब देखो, ये हो गया हार्ट का स्ट्रक्चर। इसमें कौन सी वॉल्व कहां मौजूद है ये समझते हैं। जो हमारे पास एक बाइकस्पिड है वो मौजूद है बेटा लेफ्ट एट्रियम और लेफ्ट वेंट्रिकल के बीच में। जो यहां पे जो वॉल्व है वो कैसी है, बाइकस्पिड। इसके अलावा यहां पे ट्राइकस्पिड है, ऐसे। ये समझ आया आपको। यहां पे भी ट्राइकस्पिड है और यहां पे भी ट्राइकस्पिड है, कुछ इस तरह से। तो हमारे पास जो 4 वॉल्व हैं उनके नाम क्या क्या रखेंगे। एनसीईआरटी के अकॉर्डिंगली हम नेमिंग देख लेते हैं। देखो, इसको नॉर्मली अलग से नाम नहीं देकर के केवल कहा जाता है पल्मोनरी वॉल्व। क्या कहते हैं, पल्मोनरी वॉल्व। क्योंकि सॉरी, ये पल्मोनरी नहीं है, पल्मोनरी इसका नाम है, ये है पल्मोनरी, और इसका नाम है ट्राइकस्पिड वॉल्व। ट्राइकस्पिड वॉल्व, एनसीईआरटी सिर्फ इसको ट्राइकस्पिड कह देती है। इसकी बात करें तो ये आपके पास में है एओर्टिक वॉल्व। यानी कि आप देखो तो 3 ट्राइकस्पिड कौन कौन सी हैं, एओर्टिक वॉल्व, ट्राइकस्पिड वॉल्व एंड पल्मोनरी वॉल्व। एक आपके पास है बाइकस्पिड वॉल्व जिसका नाम है मिट्रल वॉल्व, वो ये वाली है। कौन सी है, मिट्रल वॉल्व। होप ये आपको समझ आ रहा होगा। तो मैं एक बार ट्राइकस्पिड को ब्लू से सर्कल कर लेता हूं, 1 2 और 3, 1 2 3। ये तीनों कैसी हैं, ट्राइकस्पिड है। और एक रेड कलर से सर्कल कर रहे हैं हम इसको, ये कौन सी है, सिंगल अकेली है हमारे पास, ये कौन सी है, बाइकस्पिड वॉल्व है। तो ह्यूमन हार्ट में एक बार एट्रियम का ब्लड, राइट एट्रियम का ब्लड राइट वेंट्रिकल में जाने के बाद पीछे ना जाए, क्योंकि देखो एट्रियम सिस्टोल पहले होता है, वेंट्रिकल सिस्टोल बाद में होता है। तो एट्रियल सिस्टोल के बाद जब वेंट्रिकल सिस्टोल की बारी आएगी तो वेंट्रिकल का ब्लड वापस एट्रियम में ना चला जाए, वो इसमें जाएगा पल्मोनरी में। इसको प्रिवेंट करने के लिए यहाँ पे वॉल्व लगी है ना, और ऐसे ही यहाँ पे वॉल्व लगी है और सेम वहां पे वॉल्व लगी है। तो ये वॉल्व का हमारे पास 4 पोजीशन यहाँ पे हो गया। अब आप देखो, हमें यहाँ पे एक और टॉपिक है साउंड, क्योंकि वॉल्व में और साउंड में आपको इन दोनों को इंडिपेंडेंटली 2 टॉपिक नहीं मान सकते। वॉल्व से ही साउंड आती है। देखो मैं ऐसे समझाता हूं। जैसे सपोज करते हैं कि ये हमारी ओपनिंग है, ग्लॉटिस है हमारे किसी पाइप की, ठीक है ना, और मान लेते हैं थोड़ी देर के लिए ये वॉल्व है, सिंगल है वैसे तो, बट कोई बात नहीं। अब देखो, जैसे ये ओपनिंग है, इसको ओपन कर रहे हैं, कोई साउंड आ रही है? देखो, अगर आ भी रही होगी तो शायद बहुत कम। ओपन करते वक्त देखो, बंद है, कोई साउंड नहीं है। लेकिन जब इसे बंद करेंगे, होप आपको सुनाई दे रहा होगा। तो जब हमारी वॉल्व्स क्लोज होती हैं तब क्या प्रोड्यूस होती है बेटा, साउंड प्रोड्यूस होती है। ओपन होते वक्त कोई साउंड प्रोड्यूस नहीं होती है। ये बात समझ आया आपको क्या कहना चाह रहा हूं। अब ये दोनों वॉल्व, ये दोनों कौन कौन सी, आपकी ट्राइकस्पिड और मिट्रल वॉल्व, ये दोनों कहां मौजूद हैं, ये दोनों मौजूद हैं एट्रियम और वेंट्रिकल के बीच में। इसीलिए इन्हें हम कहते हैं एट्रियो वेंट्रिकुलर वॉल्व। ठीक है, तो मैं यहां लिख देता हूं इन दोनों वॉल्व्स को, इसको और इसको, इन्हें क्या कहा जाएगा, एट्रियो वेंट्रिकुलर वॉल्व। और ये वाली तो पल्मोनरी ही कहलाएगी और ये वाली क्या कहलाएगी, एओर्टिक वॉल्व ही कहलाएगी। तो आपके पास में जब वेंट्रिकल क्लोज करेंगे तब ब्लड, यहां मौजूद ब्लड, इन दोनों में मौजूद ब्लड ऑल पॉसिबल वे से बाहर जाने की कोशिश करेगा, है ना। जब यहां से बाहर जाने की कोशिश करेगा तो ये वॉल्व इस तरह से नीचे लगी हुई है, जब इनके ऊपर पीछे से प्रेशर आएगा तो ये खुल नहीं सकती, वन वे ओपन है।
ये खुलेगी नहीं, क्या हो जाएगी, बंद हो जाएगी। जैसे हमारे यहाँ पे गेट होते हैं नॉर्मली दरवाजों में, तो जो गेट लगे होते हैं हमारे, अगर आप उसको देखोगे एक ही डायरेक्शन में खुलते हैं, है ना। मान लो 2 पल्लों वाला गेट है और वो बाहर खुल रहा है, तो ऐसे खुलेगा और ऐसे बंद हो जाएगा। अब अगर आप उधर से ही और प्रेशर लगाओ कि इधर खोल दें, तो नहीं खुलने वाला ना। तो सेम इस तरीके से मान लेते हैं इधर एट्रियम है, उधर वेंट्रिकल है, और अभी से ऐसे करके देखो, ये वॉल्व जो है नीचे खुल रही हैं और यही बंद हो रही हैं, ये पीछे की तरफ नहीं खुल सकती। तो एक बार जब ये ऐसे रहती हैं और नीचे से ब्लड वापस प्रेशर लगाता है ऊपर आने के लिए, तो ये वॉल्व क्या हो जाती हैं, बंद हो जाती हैं। ये पॉइंट समझ आ रहा है आपको। तो वॉल्व की क्लोजिंग हो जाती है वेंट्रिकल के क्या करने की वजह से, कॉन्ट्रैक्ट करने की वजह से। कौन सी वॉल्व क्लोज हो जाती है, एट्रियो वेंट्रिकुलर वॉल्व। ये बात समझ आई। अब वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट करता कब है, तो जैसे ही एट्रियम का कॉन्ट्रैक्शन खत्म होता है, यानी एट्रियम जब रिलैक्स करना शुरू करेगा तभी वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट करेगा। और वेंट्रिकल के कॉन्ट्रैक्शन से 2 वॉल्व बंद होंगी। ये दोनों कौन सी हैं, एट्रियो वेंट्रिकुलर वॉल्व। ये समझ आया। एट्रियो वेंट्रिकुलर वॉल्व से क्लोज होने पर, इनके क्लोज होने पर एक साउंड बनेगी जिसे हम बोलते हैं S1, जो कि होती है लूप, LUB लूप, S1 साउंड। ये बात समझ आई। जैसे ही वेंट्रिकल सिस्टोल करना शुरू करेंगे और एट्रियम कॉन्ट्रैक्ट करना शुरू करेंगे, जस्ट उस पॉइंट पर एट्रियो वेंट्रिकुलर की एक ट्राइकस्पिड एक बाइकस्पिड दोनों वॉल्व बंद हो जाएंगी और पहली हर्ट साउंड क्रिएट होगी, जिसे क्या बोला जाएगा, लूप, यानी कि S1। नाउ जैसे ही वेंट्रिकल रिलैक्स करेंगे तो इन वॉल्व को जिन्होंने प्रेशर की वजह से, ब्लड के प्रेशर की वजह से बंद है ना, अब अंदर से प्रेशर रिलीज हो गया, वेंट्रिकल खुलने लग गए, तो ये वॉल्व तो नॉर्मली खुल रही है, खुलते वक्त तो कोई साउंड आएगी नहीं, लेकिन इनके खुलने से ये दोनों वॉल्व, एक पल्मोनरी और एक एओर्टिक वॉल्व, अब क्योंकि वेंट्रिकल रिलैक्स कर रहे हैं, डायस्टॉल कर रहे हैं, तो बाहर जाने के लिए इन दोनों ट्यूब्स में धक्का लगाया था, तो वॉल्व इन दोनों ट्यूब्स की ऐसे खुल गई थी। ये समझ रहे हो। अब ब्लड का प्रेशर ही नहीं है तो वॉल्व फिर से क्या हो गई, बंद हो गई। यानी कि वेंट्रिकल के सिस्टोल के वक्त कोई यहां पे इनमें साउंड नहीं आएगी, वेंट्रिकल सिस्टोल की शुरुआत में साउंड आएगी एट्रियो वेंट्रिकुलर वॉल्व में, और वेंट्रिकल जैसे ही डायस्टॉल कर जाएंगे, जैसे ही रिलैक्स कर जाएंगे, तब ये वाली साउंड आएंगी, क्रिएट करेंगी ये दोनों, एक आपकी पल्मोनरी और एओर्टिक, इन दोनों से जो साउंड क्रिएट होगी उसको नाम देंगे हम S2 साउंड, जो कि सुनाई देती है डुप। ये समझ आया आपको। एक है लूप और एक है डुप। एट्रियो वेंट्रिकुलर वॉल्व के क्लोज होने से, एट्रियो वेंट्रिकुलर वॉल्व के क्लोज होना, अगर मानो एट्रियम और वेंट्रिकल, वेंट्रिकल जैसे ही एट्रियम कॉन्ट्रैक्ट हुए, एट्रियो वेंट्रिकुलर वॉल्व खुल गई, कोई साउंड नहीं आई। जैसे ही एट्रियम ने रिलैक्स होना शुरू किया और वेंट्रिकल ने कॉन्ट्रैक्ट होना शुरू किया, जस्ट इसी वक्त एट्रियो वेंट्रिकुलर वॉल्व क्या हो गई, क्लोज हो गई, और पहली साउंड आई जिसको बोला लूप। वेंट्रिकल क्लोज है, एक साउंड आ चुकी है। अब जैसे ही वेंट्रिकल रिलैक्स करेगा तो ये दोनों वॉल्व क्या हो जाएंगी, वापस बंद हो जाएंगी, और फिर से सेकंड साउंड आएगी जिसको हम क्या बोलेंगे, डुप, जो हमारी है सेकंड साउंड। ये बात आपको समझ आ गई होगी। अब हम शुरू करते हैं साउंड ऑफ हर्ट के टॉपिक को, जिसमें S1 S2 हमने ऑलरेडी पढ़ लिया है, हम S3 और S4 को भी देखने वाले हैं। तो एक बार मैं इसे रफ करता हूं, फिर हम आगे बढ़ते हैं। नाउ अब बात करते हैं साउंड ऑफ हर्ट की। तो साउंड ऑफ हर्ट हमारे पास कितने तरह के हैं, ये बेटा हमारे पास है टोटल 4 तरह के, ठीक है, जिसमें से 2 ऑलरेडी हम डिस्कस कर चुके हैं, बाकी के 2 अब हम यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। साउंड्स जो हैं इनको बिल्कुल सीक्वेंस में नेमिंग की गई है, जो कि है S1, S2, S3 एंड S4, ठीक है। अब S1 साउंड जो है ये सुनने में कैसी है, ये सुनने में है लुब, LUB, इट इज नॉट लब, इसे क्या पढ़ना है, लुब। एंड व्हाट इज S2, ये है डुब, नॉट डब, डुब। ये बात समझ आ रही है आपको। S1 S2 और S3 S4 ये दोनों हैं एक जैसी, जिनको कहा जाता है टा। क्या पढ़ेंगे इनको हम, टा। इस तरह से ये हैं। तो हर्ट के अंदर
दो साउंड है, नॉर्मल साउंड है, रेगुलर साउंड है S1 S2, और आपकी जो नॉन रेगुलर साउंड है या जो एक्स्ट्रा हर्ट साउंड है वो कौन सी है, S3 एंड S4 साउंड है। नाउ अब इसके बारे में थोड़ी सी डिस्कशन ऑलरेडी हम कर चुके हैं, पर एक बार को कुछ जानकारी और लिखना जरूरी है। जैसे हमने बात की थी कि S1 साउंड कब प्रोड्यूस होती है, तो हमने कहा था प्रोड्यूस बाय क्लोजिंग ऑफ एट्रियोवेंट्रिकुलर वॉल्व्स। और S2 साउंड कब प्रोड्यूस होती है, तो प्रोड्यूस बाय क्लोजिंग, दो वॉल्व थी, कौन कौन सी थी, एक थी हमारे पास में पल्मोनरी वॉल्व और एक कौन सी है, एओर्टिक वॉल्व। इन दोनों वॉल्व को मिला के कहते हैं सेमी ल्यूनर वॉल्व। तो प्रोड्यूस्ड बाय क्लोजिंग ऑफ सेमी ल्यूनर वॉल्व, सेमी ल्यूनर वॉल्व्स। हमने जैसा कहा कि एट्रियोवेंट्रिकुलर वॉल्व्स हमारे पास हैं टोटल दो तरह की, एक उसमें से जिसे नाम दिया गया ट्राइकस्पिड, और एक उसमें से जिसे नाम दिया गया मिट्रल वॉल्व। ऐसे ही सेमिलुलर वॉल्व दो हो गई, एक जिसको हमने नाम दिया पल्मोनरी और एक हो गई जिसको हमने नाम दे दिया एओर्टिक। नाउ लेट अस मूव ऑन द नॉन रेगुलर हर्ट साउंड या एक्स्ट्रा हर्ट साउंड पे। देखो S3 S4 को समझने के लिए हमें एक ग्राफ प्लॉट करना पड़ेगा। मान लेते हैं हम यहाँ पे वेंट्रिकल एक्टिविटी ड्रॉ कर रहे हैं इन अ कार्डियक साइकिल। एक कार्डियक साइकिल में जो कि 0.8 सेकंड के लिए होता है, हमने यहाँ पे एक वेंट्रिकुलर एक्टिविटी शो करवानी है। तो मानो ये एक टाइमलाइन है जिसमें ये समय है वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन जो कि होता है 0.3 सेकंड का, ठीक है। फिर बीच में 0.5 सेकंड का क्या रहता है, रिलैक्सेशन, और फिर से शुरू होता है वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन जो कि फिर कितनी देर का है, 0.3 सेकंड का। तो यहां से शुरू और यहां तक खत्म। पहले कॉन्ट्रैक्शन की शुरुआत और दूसरे कॉन्ट्रैक्शन की शुरुआत के बीच में 0.8 सेकंड तक वेंट्रिकल का क्या हो रहा है, कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन, यानी कि वेंट्रिकुलर सिस्टोल एंड वेंट्रिकुलर डायस्टोल। नाउ इसके डायस्टोल वाले रीजन पे ध्यान देंगे जो कि 0.5 सेकंड का है। इसको हम तीन हिस्सों में तोड़ लेते हैं। मान लेते हैं कि ये 0.5 सेकंड को हमने तीन अलग अलग हिस्सों में तोड़ लिया। हमने कहा इसका इनिशियल फेज, ये वो फेज है जहां पर इसका वेंट्रिकुलर डायस्टोल शुरू हो रहा है। ये वो फेज है जहां पे वेंट्रिकुलर डायस्टोल बीच में है, इन बिटवीन है, मिडल में है। और ये वो फेज है जहां पे वेंट्रिकुलर फेज लेटर फेज में है, खत्म होने वाला है, एंडिंग फेज में है ना। तो इनिशियल, मिडल और लेटर, तीन अलग अलग फेज हमने बताए जब वेंट्रिकल रिलैक्स करता है उसके। जैसे ही रिलैक्स करना शुरू किया वो इनिशियल रिलैक्सेशन है। जब रिलैक्सेशन को कुछ पॉइंट सेकंड बीत चुके हैं तो क्या हो गया, वो मिडल रिलैक्सेशन है। और जब रिलैक्सेशन खत्म होने वाली है तब वो लेटर या लेट फाइनल आपकी जो है रिलैक्सेशन है। नाउ अब समझो, देखो जब वेंट्रिकल क्या करता है, रिलैक्स करता है, इसका रिलैक्सेशन शुरू हुआ इनिशियल में है, मिडल में आया और लेटर के एकदम एंड पे आ गया। जब ये लेटर फेज में है उस पॉइंट पे क्या होगा, ये वेंट्रिकल पूरी तरह से भरने ही वाला है या भर चुका ही है। तो ऐसी कंडीशन में ये अपने आप को और ज्यादा एक्सपेंड करने की कोशिश करता है, एक वाइब्रेशन के साथ थोड़ा झटका लेके और खुलने की कोशिश करता है। ये समझ आ रही है बात आपको? इस खुलने के लिए यहाँ पे जो वाइब्रेशन क्रिएट होती है उससे एक साउंड क्रिएट हो जाती है। पॉइंट समझ आया आपको? ये साउंड कब क्रिएट होगी, जब हमारा वेंट्रिकल लगभग पूरा भर चुका है और एक्स्ट्रा भरना चाहता है, और एक्स्ट्रा लास्ट में भरेगा एकदम, जब कौन सा फेज होगा, लेटर फेज। तो लेटर फेज के यहां पे एक साउंड प्रोड्यूस होती है, इसे हम कहते हैं S4 साउंड। ये है S4। एक बार S1 S2 को प्लॉट कर लेते हैं। देखो जैसे ही वेंट्रिकल ने कॉन्ट्रैक्ट करना शुरू किया वहां पे कौन सी साउंड आएगी, S1।
जैसे ही रिलैक्स करना शुरू किया वहां पे कौन सी साउंड आएगी, S2। कॉन्ट्रैक्ट करते ही एट्रियल डायस्टोल शुरू हुआ है तो S1। इसके रिलैक्सेशन शुरू करते ही कौन सा पल्मोनरी और एओर्टिक वॉल्व ने कौन सी साउंड क्रिएट करी, S2। अब ध्यान दो, ये हमने जो बात कही, ये S3 साउंड एक हेल्दी हार्ट की निशानी है ना। तो ये S3 नहीं S4। तो हम ये कहेंगे ये कैसी साउंड प्रोड्यूस कब होती है, तो प्रोड्यूस इन लेटर फेज। कब प्रोड्यूस होती है, लेटर फेज ऑफ वेंट्रिकुलर रिलैक्सेशन या वेंट्रिकुलर डायस्टॉल के एकदम एंड में क्रिएट होती है। और ये हार्ट साउंड एक हेल्दी हार्ट साउंड है, हेल्दी हार्ट साउंड। कोई दिक्कत तो नहीं आपको समझने में। अगर किसी पर्सन के अंदर, देखो किसी भी पर्सन में S1 S2 तो आएगी आएगी। अगर उसका हार्ट थोड़ा अच्छा हेल्दी है, आमतौर पे प्रेग्नेंट लेडीज में, चाइल्ड में, एक्सरसाइज करने वाले लोगों में, या प्रेगनेंसी लेडीज की बात करो तो उनमें S4 साउंड आती है। तो सुनने में जब स्टेथोस्कोप से लगाओगे तो कैसे सुनाई देगा, लुप डुप टा। ये आपको जो लग रहा है कि लुप डुप टा ऐसा है ना, पर इसका जो पैटर्न है वो अलग बनेगा। इट इज नॉट लुप डुप और टा। हम देखेंगे कैसे बनेगा। नाउ इससे पहले बात करते हैं S3 की। अब देखो, जब एक वेंट्रिकल रिलैक्स करने की कोशिश कर रहा है, रिलैक्स करना शुरू कर रहा है, इनिशियल फेज में है, और वो अनहेल्दी हार्ट है, वेंट्रिकल वॉल्व जो कि उसमें कोलेस्ट्रॉल डिपॉजिट हो चुका है, उसकी वॉल्व में इलास्टिसिटी लूज हो चुकी है, तो क्या होगा ना कि जब वो वेंट्रिकल रिलैक्स करने की कोशिश करेगा तो वो अच्छे से खुल नहीं पाएगा। तो शुरुआत में जैसे ही खुलना शुरू किया वो अटक जाएगा और फिर से एक झटका देगा, एक वाइब्रेशन देगा ताकि ये जो अटकन है वो खुल जाए। ये पॉइंट समझ आया आपको। हमारा जो वेंट्रिकल अटक चुका है उसको खोलने के लिए यहां पे क्या क्रिएट हो रहा है, एक सेकंड, जो वेंट्रिकल अटक गया है उसको खोलने के लिए एक झटका दिया और यहां पे कौन सी साउंड क्रिएट हुई, S3। ये कब आती है, तो जैसे ही वेंट्रिकल ने खुलना शुरू किया अटक गया और तभी ये साउंड आ जाती है। इलास्टिसिटी खो चुकी है ना उसकी, तो इनिशियल फेज में आ जाएगी ये साउंड और इसको नाम क्या देंगे हम, S3 नाम देंगे। ये समझ आया। तो ये पहली बात प्रोड्यूस कब होती है, तो प्रोड्यूस इन इनिशियल फेज ऑफ वेंट्रिकुलर रिलैक्सेशन। ये पॉइंट आपको समझ आ गया होगा। इसके अलावा क्योंकि अगर S3 आ रही है तो हार्ट कैसा है, अनहेल्दी है ना, तो ये कैसी साउंड है, एक अनहेल्दी साउंड, हार्ट साउंड। S3 साउंड डिनोट करती है मतलब पॉसिबल हार्ट फेलियर को। ये हो सकता है कि इन फ्यूचर वो हार्ट फेल हो जाएगा अगर S3 साउंड आ रही है। इट इज अ साइन ऑफ द डेंजर। नाउ अब एक सोचने वाली बात है कि हम पता कैसे करेंगे कि कोई साउंड S3 वाली है कि S4 वाली है। इन दोनों में तो चलो अंतर है, लुबडुब है, ये तो टा है, दोनों की दोनों ही है ना। तो हमें कैसे पता लगेगा कि ये जो टा का वॉइस है ये S3 वाला है कि S4 वाला है। तो हमें यहाँ पे पैटर्न समझना होगा। देखो S4 कब आई थी, पर ध्यान देना, S1 के पहले है ना, और फिर यहाँ पे क्या था, S2। तो इस S1 से पहले क्या बनी होगी, S4। अब क्या आप ये बात बताओ मुझे, क्या किसी एक पर्सन में चारों साउंड हो सकती हैं? तो इसका जवाब है नहीं, क्योंकि S1 S2 तो रेगुलर साउंड है, लेकिन S4 हेल्दी की निशानी है और S3 अनहेल्दी की निशानी है, या हार्ट फेलियर, पॉसिबल हार्ट फेलियर की निशानी है। तो कोई हार्ट एक ही समय पे फेल भी होने वाला है और एक समय पे बहुत हेल्दी भी, ऐसा तो हो नहीं सकता, क्योंकि S3 S4 तो तब क्रिएट हो रही है ना जब वेंट्रिकल नॉर्मल पोटेंशियल पे काम कर चुका है और एक्स्ट्रा वो एक्सपेंड करना चाहता है ताकि और एक्स्ट्रा ब्लड आ जाए और ज्यादा थोड़ा अच्छा काम कर पाए। तो ये दोनों एक साथ तो पॉसिबल है ही नहीं। इसीलिए कोई भी पेशेंट में S1 S2 के बाद या तो S3 ही सुनाई देगी या तो S4 ही सुनाई देगी, और हो सकता है इन दोनों में से कोई ना सुनाई दे, जो कि बिल्कुल नॉर्मल है। केवल क्या सुनाई देगी, S1 और S2। लेकिन अब S3 S4 अगर है तो कैसे पता लगेगा? तो देखो, अगर आपने पेशेंट को अपने स्टेथोस्कोप से हम सुनते हैं और हमें सुनाई दिया इस तरीके से टा लुप डुप,
अगर S4 है, S3 नहीं है, इस समय की बात कर रहे हैं, S3 इस समय नहीं है, तो हमने S3 को सर्कल कर दिया, S3 नहीं है। अब देखो क्या सुनाई देगा, टा लुप डुप, समझ आ रहा है आपको क्या सुनाई देगा, टा लुप डुप, या फिर लुप डुप ना, टा ना सुनाई दे, केवल क्या सुनाई दे, लुप डुप। तो ये दोनों ही निशानी है कि एक पेशेंट या एक पर्सन का हार्ट कैसा है, हेल्दी हार्ट है। ये पॉइंट समझ आया आपको। लेकिन सपोज करो S4 नहीं है और S3 है, अब S4 नहीं है, तो ये तो है नहीं, तो क्या सुनाई देगा, लुप डुप टा, फिर लुप डुप टा, है ना। तो अब क्या सुनाई देगा हमको, लुप डुप टा। अगर ऐसा सुनाई दिया, इसका मतलब हार्ट का कंडीशन अच्छा नहीं है, अनहेल्दी हार्ट है ये समझ आया आपको। तो ये हमारे पास 4 टोटल साउंड हैं। इससे रिलेटेड अगर कोई भी आपको डाउट होता है तो आप कमेंट बॉक्स में मेरे से सवाल पूछ सकते हो। मैं मिलूंगा आपसे नेक्स्ट वीडियो में। अंटिल स्टे ट्यून। जय